बाबा जी ओम। ओम ओम। बाबा जी मैं पानीपत हरियाणा से बोल रहा हूँ। जी बोलिए। बाबा जी मेरे को है ना, मेरे को खांसी और सांस की प्रॉब्लम है बाबा जी। अच्छा, तो उसके लिए बाबा जी आप मैं आपसे थोड़ा सा पूछ रहा था। चलो आपको पूरा इलाज बताता हूं। खांसी में सबसे पहले तो ये होता है कि हाँ हमारे जी बाबा जी। फेफड़े रेस्पिरेटरी सिस्टम थोड़ा कमजोर हो जाता है। तो जी आप बाबा जी। प्राणायाम आराम आराम से कीजिए, ऐसे धीरे धीरे, और आराम आराम से। सुनिए, बहुत जोर से हेलो। नहीं करना, ऐसे नहीं करना, इतने से तो आपका दम उखड़ जाएगा। आराम आराम से भस्त्रिका, कपालभाति, अनुलोम विलोम, ये 3 प्राणायाम बहुत जरूरी है आपके लिए। अच्छा। दूध में हल्दी और शिलाजीत दूध में हल्दी उबालो और शिलाजीत की 2 बूंद डाल लेना। ये शिलाजीत अमृत है आपके लिए। च्यवनप्राश ले लेना 1 चम्मच। और एक एक बाबा जी, मेरे पैर का ना घुटने का ग्रिप खत्म हो रहा है, घुटने का। घुटने का ग्रीस खत्म हो गया? हाँ गुरु जी। ठीक है, वो ग्रीस भी आ जाएगा दोबारा से। दूध पिया करो उसमें हल्दी डाल करके, और साथ में अभी जो आपको मैं आपके सर्दी जुकाम कफ एलर्जी के लिए बता रहा हूं, वो आपके घुटनों के दर्द को, आपकी हड्डियों को भी मजबूत बना देगा। हाँ जी बताओ गुरु जी। वो गिलोय घनवटी है। गिलोय घनवटी 2-2 गोली सुबह शाम खाना, जोड़ों का दर्द भी दूर हो जाएगा, आपकी सर्दी कफ नजला जुकाम ये भी ठीक हो जाएगा। ज्यादा खांसी होती है तो श्वासारी ये 2-2 चम्मच पी लेना, और कंठामृत चूसने की दवाई मुंह में डाल के, रात को भी खांसी आती है तो रात को भी नहीं आएगी। अद्भुत चीजें हैं ये। 100% आपका कफ का रोग खत्म हो जाएगा। इतना जबरदस्त इसका लाभ होता है।